वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ सब दोस्त खैरियत से होंगे। आज हम सन कफ सिरप के बारे में बात करेंगे। ये आई बिलीव सिरप है। ऐसे लोग जिनको छाती के मसाइल हों, खांसी हो, बगलम जमा हुआ हो या रात को नींद ना आती हो, खांसी ज़्यादा होने की वजह से, तो उन मरीज़ों के लिए ये बेहतरीन सिरप है। ये बच्चों और बड़ों दोनों के लिए बेहतरीन सिरप है। बच्चों को आपने 1 चम्मच देना है, बड़ों के लिए जो इसकी 2 चम्मच हैं वो सुबह दोपहर शाम देने हैं आपने। तो ऐसी मज़ीद इन्फॉर्मेशन के लिए हमें फॉलो करें।